तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम लेके आया हूँ। गाइस जितने भी हमारे गेम्स लवर हैं उन लोगों के लिए तो आज का ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने ही वाला है, लेकिन जो लोग ऐसे हैं जो गेम्स को नहीं खेलते हैं, आज का ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद वो लोग भी गेम को खेलना शुरू कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम है, हम लोगों के लिए पूरा एक्सेसिबल है। तो कौन सा है ये गेम, कैसे आप लोग अपने फ़ोन में इस गेम को खेल सकते हो और कहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हो, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहना। उससे पहले चैनल पर अगर आप लोग नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना टॉक बैक के साथ। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस एक ब्लाइंड यूज़र के लिए इस चैनल पर आते रहते हैं। साथ ही गाइस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना ताकि इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंच सके। व्हाट्सएप ग्रुप आप लोगों के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चैनल के अबाउट पेज में अवेलेबल है, वहां से आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लोगों को कोई सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोग भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो वो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करता हूँ। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर और चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और एक्सेसिबल गेम के बारे में बताने वाला हूँ जो कि हम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम है। गाइज़ इस गेम को आप लोग टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट से एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पर विजिट करते रहिए, वहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत सारे यूज़फुल टूल्स अवेलेबल हैं और एक्सेसिबल गेम्स भी अवेलेबल हैं। ठीक है, तो टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड डॉट कॉम पर विज़िट करते रहिएगा। और आज की जो हमारी गेम है ये भी आप लोगों को टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पर देखने के लिए मिल जाएगी। इस गेम की डायरेक्ट लिंक आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल की लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चैनल के अबाउट पेज में मिल जाएगी। वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड की इस गेम को इंजॉय कर सकते हो। गाइज मैं करता हूँ अपने फ़ोन में टॉकबैक को ऑन और चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। Talkback on. System launcher. Gestures for certain features are now टॉकबैक ऑन हो गया। ओपन करेंगे गाइज अपने क्रोम ब्राउज़र को क्योंकि टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पे ये गेम अवेलेबल है। Chrome. ठीक है, क्रोम पे डबल टैप करता हूँ। Chrome. 0%. Progress bar. 0%. Games Tech Assistant for Blind. ठीक Web है, view. तो टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड का जो गेम्स वाला पेज है वो मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है। ठीक है, अगर आप चाहो तो टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पे जाइएगा, टूल्स के अंदर आपको एक्सेसिबल गेम्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इस पेज के ऊपर आ सकते हो और इसी पेज की डायरेक्ट लिंक आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल को याद से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे स्वाइप करके देखते हैं क्या है। Games. Heading 1. ठीक है, गेम्स है, स्वाइप कर रहा हूँ। Best video game consoles. Dice game. ठीक Heading है, 2 link. डाइस गेम, यही गेम है गाइज अपनी, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम है, इंटरेस्टिंग गेम है। इस पर डबल टैप कर देंगे। 0%. Progress bar. 0%. Dice game Tech Assistant for Blind. ठीक है, तो Web हमारे view. यहाँ पे डाइस गेम जो है ओपन हो चुकी है। स्वाइप करेंगे लेफ्ट राइट की ओर। Skip to content. Appears to be a open menu. Bridging the gap. Search text required. Search text field. Search. सर्च बॉक्स है ये। Change language. Sign in. Advertisement. Dice game. Best video game can. ठीक है, Dice game. डाइस Heading 1. गेम आ गया। Select number of chances. ठीक है, यहाँ पे आपको चांसेस सिलेक्ट करने हैं कि आप अपने डाइस को कितनी बार स्क्रॉल करना चाहते हो। Collapsed. Select number of chances. ठीक है, Menu यहाँ पे pop-up button. एक क्लैप्स मेन्यू है, डबल टैप करेंगे यहाँ पे। Chrome. 12 turns. 12 टर्न्स आप ले सकते हो, 18 turns. 18 टर्न्स आप ले सकते हो, 24 turns. 24 टर्न्स आप ले सकते हो, 30 turns. 30 टर्न्स। इन चारों में से आप कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे 12 टर्न को सिलेक्ट करता हूँ। 24. 18. 12 turns. 12 को मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। Chrome. Start game. यहाँ पे आगे आपको एक ऑप्शन मिलता है स्टार्ट गेम का, सिंपल आपको इसी पे डबल टैप कर देना है। Dice game Tech Assistant for Blind. और गाइज Web view. गेम हमारे सामने ओपन हो चुकी है। ठीक है,
अब यहाँ पे स्वाइप करके आपको सारे ऑप्शन बता देता हूँ। Skip to content. Appears to be a bright blue. Open menu. Bridging the search text required. Search ये text सर्च field. बॉक्स है। Search. Change. Sign in. Advertise. Dice game. Heading डाइस 1. गेम अब हमारी आ गई। Best video game. Dice game. Advertisement. Aggle. Jockey exclusive. Discover best of your score. ठीक है, यहाँ पे आ रहा है योर स्कोर 0. 0, Computer score. कंप्यूटर स्कोर 0. 0। ठीक है, यहाँ पे मेरा स्कोर भी 0 है और कंप्यूटर स्कोर भी 0 है। Chances left. चांसेस लेफ्ट, हमारे पास कितने चांसेस पेंडिंग है? 12. 12 चांसेस, अभी हमने एक भी नहीं चला। यहाँ पे आ रहा है एक ऑप्शन Spin. Button. स्पिन का, आपको ऑप्शन मिलता है। Note. We do not store any of your files on our servers. ठीक है, बस Spin. स्पिन पे डबल टैप कर देंगे, Rolling the dice. ये हमारा डाइस रोल हो रहा है। You got 5. Now it's the computer's ठीक है, turn. मेरे को 5 Rolling नंबर the मिले। dice for the computer. Computer got 6. Now it's your turn. ओ माय Click the गॉड, spin button. कंप्यूटर को 6 मिले, मुझे 5 मिले। ऐसे आप जो है 12 टर्न को कर सकते हो। अब देखिए, 11. Chances left. ठीक है, अब हमारे पास 11 चांसेस पेंडिंग है। ठीक है, मेरा स्कोर है 5 और कंप्यूटर का स्कोर है 6। देखिए 6. Computer score. 6. 5. Your score. 5. मेरा स्कोर 5 है। ठीक है, Computer. 6. ठीक है, Chances. 11. चांस हमारे पास पेंडिंग है लेफ्ट Spin. 11। Button. डबल टैप करेंगे दोबारा से स्पिन बटन पे, Rolling the dice. You got 2. Now it's the मुझे computer's 2 turn. मिले। Rolling the dice for the computer. Computer got 1. Now it's your turn. क्या बात है, उसे Click एक the मिला। spin button. अब हमारे बराबर हो गए। ठीक है, दोबारा स्पिन पे डबल टैप करेंगे, 10 चांस रह गए हमारे। Rolling the dice. You got 3. Now it's the computer's turn. मुझे 3 नंबर Rolling the मिले। dice for the computer. Computer got 4. Now it's your turn. अरे Click यार, the इन्हें spin 4 button. मिले। दोबारा डबल टैप करेंगे। Rolling the dice. You got 6. Now it's the अरे computer's वाह, turn. अब मजा आया। Rolling the dice for the computer. Computer got 4. Now it's your turn. अब Click मैं the उससे spin button. आगे आ गया कंप्यूटर से। डबल टैप करेंगे, Rolling the dice. You got 5. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 2. Now it's your turn. Click the हम spin जीत button. सकते हैं दोस्तों। Rolling the dice. You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 6. Now it's your ओह turn. माय गॉड, Click the spin button. अब देखते हैं। Chances left. 6. 6 चांसेस हमारे पास पेंडिंग है। Your score. 23. मेरा स्कोर है 23, Computer score. 23. कंप्यूटर का भी 23 है Chance. 6. और हमारे पास 6 चांसेस पेंडिंग है। दोनों बराबर चल रहे हैं, देखते हैं। Spin. स्पिन पे डबल टैप करता हूँ दोबारा। Rolling the dice. You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling the dice 2 for the आएगा computer. इस। Computer got 3. Now it's your turn. Click the spin button. Rolling the dice. You got 6. Now it's अरे the वाह, computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 6. Now it's your ओह turn. माय गॉड Click the spin गाइज, button. जब 6 आता है ना, बड़ी खुशी सी होती है अपने आप में ही। Rolling the dice. You got 5. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 1. Now it's your turn. Click the आगे spin देखते button. हैं। Rolling the dice. You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 2. Now it's your turn. दोस्तों, जब 1 Click या the 2 spin आता है ना, बिल्कुल मज़ा नहीं आता। Computer score. 35. कंप्यूटर स्कोर 35 है Computer score. 38. और अपना 38 है। ठीक है, Chances 2. और दोस्तों अपने पास 2 चांसेस लेफ्ट हैं। आप लोग दुआ करो हम लोग जीत जाएं। Spin. Rolling the dice. You got 3. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 2. Now it's your turn. Click the लास्ट spin टर्न button. बाकी है, हम लोग ही जीतेंगे। Your score. 41. अपना 41 है Computers 37. और इसका 37 है। Chances 1. 1 चांस लेफ्ट है, हम लोग जीतेंगे दोस्तों। अब देखना, लास्ट चांस है ये। Rolling the dice. You got 6. Now it's the हम लोग computer's जीत गए। turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 4. Yes! Now it's your turn. Dice game tech assistant. हम लोग जीत गए दोस्तों, हम लोग जीत गए दोस्तों। पार्टी बनती है इस खुशी में। बताओ आप मुझे क्या खिलाओगे? You won the game. Your score. Play again. You won the game. Your score. 47. Computer score. 41. ठीक है, तो हमारा स्कोर 47 है और कंप्यूटर का स्कोर 41 है। ठीक है, Play again. आप चाहो तो दोबारा से खेल सकते हो। ठीक है, तो ऐसे आप लोग जो है अपने फ़ोन में इस गेम को खेल सकते हो। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम है। जब आता है 5 या 6 तब तो बड़ी खुशी होती है, लेकिन जब 1 या 2 आता है ना दोस्तों, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, रोने का मन करता है। तो ऐसे आप लोग अपने फ़ोन में इस डाइस गेम को खेल सकते हो। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार गेम है। हमने आप लोगों को एक गेम खेल के भी दिखाया और जीत के भी बताया। ठीक है, तो जीतने की खुशी में आज की इस वीडियो को बहुत सारे लाइक मिलने चाहिए। बहुत ज़्यादा आप लोग वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना। आज का ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना।
चैनल पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना यार। बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियोस हम लोग चैनल पे लेके आ रहे हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिलता हूँ बहुत जल्द ऐसे ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद।